काय बोलतो ब्लॉग चल रहा है गाइस ब्लॉग सब कैमरा से काय बोलतो गैंगस्टर वासेपुर हम पैक लगा रहे हैं सांप काटेगा ना बहुत मजा आ रहा है कैंपिंग में अबे रुको बे पैर बे मेरा फोन में पानी ये देख अनिकेत ये देख ये देख अबे हम पीछे कोई खींच लिया ना चाकू लगा के गला पे ठीक ही है अगर रात को ही आ गया तो क्या अभी बारिश से गर्मी रहा है ऊपर से पत्थर ही बचा है GoPro 9 निकल गया था ऊपर गाली लेता हुआ झंडू मटर गश्ती खुली सड़क में पकड़ी तड़क भड़क में ओले गिरे सुलगते से सड़क में छतरी न थी बगल में आया ही ना अकल में के भागे हम या भीगे हम वो इधर से रास्ता था लेकिन नहीं आए मेरा पैर नीचे जा रहा चाहे जनाना या मर्दाना भाई देख के पता सफर रहा गई झांसा सपोर्ट दे रहा तू लेके भी जिंदगी फिर दे गई झांसा भाई मुझे फांसा चिरकुट जिंदगी यू नो
इतना दूर सही उतरा शिवा, उसके बाद गिर गया। तेजी में चलो। तेरा ना मेरा जमाना हो ना ये जनाना ना मर्दाना हो पकड़ना है काले पासा फिर दे गई झांसा। अबे वो रास्ता बोला क्या? चिरकुट जिंदगी यू हम तो पहले ही बोल देंगे 5 रुपए ले लिए गोली में चलेंगे। तुम हाँ चिल्ला के बोलो, स्कीम बताओ। ये 70 रुपया पर है। ये स्कीम बता रहा है 70 रुपये पर हेड। बने पे हम नहीं जा रहे यार। ऊपर पुल है। ओ भाई साहब उतना शौक है वहाँ पे मार दीजिए। जिंदगी है तो देख लेंगे। चप्पल या मिट्टी में ही ससर रहा है। बोल रहे हम चारटे देख लीजिए। हाँ इनको रिकॉर्ड कर लीजिए, चढ़िए। पहली बार नहीं चढ़ रहा है। अनिकेत अबे आवाज नहीं गूंज रहा। नहीं है। हाँ ले लिए। पहाड़ से गिर गया, चोट लग गया, झरना में नहाने लगा। चलो चलते नहाने। कर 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 कर। अबे रिवाइव का ऑप्शन भी नहीं आ रहा। भैया इंग्लिश वाला सॉन्ग बजाएं। इसीलिए हम बोले थे सवेरे चलना। सबको लग रहा था 5 साढ़े 5 बजे आएंगे। लो देखिए इसको।
चमार को, और ये भी शादी किया है। हाय सर, कैसा रहा एक्सपीरियंस आपका? सर कैसा है सर? हाँ आ रहे हो, सब आ रहे हो, किसी का फुटेज नहीं जा रहा। बिग बॉस है ये, बिग बॉस। तुम्हारा सारा पिक्चर में आ रहा कैमरा में। तुम्हारा भी शायद मिक्स हुआ होगा। वैसा नहीं लग रहा। अच्छा वो वाइट वॉकर इन लोग के पास ही रहता है, मतलब वो पेड़ के पास रहता था। To our girl, 5 million and 40 naughty shorty. Baby girl, all my girls, Santa Claus say, well, woman, the way this time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature, it's just that you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I'm in a papa, you can be the mom.
दिलों में तुम अपनी बेताबियां लेके चल रहे हो तो जिंदा हो, नजर में ख्वाबों की बिजलियां लेके चल रहे हो तो जिंदा हो। हवा के झोंकों के जैसे आजाद रहना सीखो, तुम्हें एक दरिया के जैसे लहरों में बहना सीखो। हर एक लम्हे से तुम मिलो भूले अपनी बाहें, हर एक पल एक नया सवाल देखे ये निगाहें। जो अपनी आंखों में हैरानियां लेके चल रहे हो तो जिंदा हो। जोगी नचले रंग रचले सुना तो सरा हमको है ये क्या छपते है क्या तुमको पता है मतलबी हो जा जरा मतलबी दुनिया की सुनता है क्यों खुद की भी सुन ले कभी। जब यार करे परवाह मेरी मुझे क्या परवाह इस दुनिया की, जग मुझ पे लगाए पाबंदी मैं हूँ ही नहीं इस दुनिया की। ये भी न जाने वो भी न जाने नैनों के रंग मैं न जाने मेरा जो संग तेरा पूरा पसंद मेरा होगा मैं होके वाला। कबीरा रे फकीरा इलाही मेरा जी आए आए, इलाही मेरा जी आए आए। Rastoo maja lay ma rammai log dali odali inside chala urke choda hai तुम्हारा नहीं कमा तुम्हारे कमरों हवाले दूर दूर तक बाकी लोग कभी डाल डाल कभी बात बात तेरे साथ साथ फिर दर्द ये कभी सहरा कभी सावन बनो रावण जीव मर मर के कभी डाल डाल कभी बात बात कभी दिन है रात कभी दिन दिन है क्या सच है क्या माया है। किसी को रीत न जाने चढ़े भूमि दिन ढले तेरा केवल के तू दुनिया मुर्गा के नाच तुम ही हो बंधु सखा तुम रस्तों मजा ले ले मां रम्मई लोग डाली ओडाली रंग रचले हवा में होके मलंग। हमको है ये क्या तुमको एक मनाली गाने छपते है क्या तुमको पता है मेरे नैनों से तूने नाम लगी मतलबी हो जा जरा मतलबी दुनिया की सुनता है क्यों